हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस आप देख रहे हैं अब से एक पीजी ब्लॉग। तो गाइस हमारे पास है 3 बाइक, एक है मीटियोर, एक है एमटी और एक है अपाची। तो गाइस हम तीनों बाइक का एग्जॉस्ट साउंड आपको टेस्ट करवाएंगे, सुनवाएंगे। आप लोग हेडफोन लगा लीजिएगा। देखिए गाइस, हम मीटियोर का साउंड चेक करा देते हैं। चलो भाई, बाइक स्टार्ट करो। थोटल लो, थोटल लो। तो गाइस आपको कैसा लग रहा है कमेंट कीजिएगा। तो गाइस आप लोग को हम एमटी का साउंड चेक कराते हैं। ये देखिए गाइस, एमटी का साउंड। स्टार्ट करिए भाई। सब्सक्राइबर्स, आप अपाची का कैसा है साउंड चेक करवाते हैं। जी चलिए भाई, स्टार्ट कीजिए भाई। तो गाइस आपको किस बाइक का साउंड बेस्ट लगा कमेंट करिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब। तो गाइस इसी के साथ मैं अलविदा लेना चाहता हूँ।